हेलो मिस्टर मनदीप जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन बज रहा है। फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। मनदीप जी, आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर मनदीप जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे।